आपके पास कोई भी सुपर बाइक हो नॉर्थ ईस्ट जोन में आपको सर्विस सेंटर प्रोवाइड कर रहा है। हेलो गाइस, माय नेम इज़ दीपान एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डियर MotoVlogs। तो आज आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग वीडियो लाने वाला हूं मैं। ये वीडियो आप एंड तक देखिए, बहुत मज़ा आएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा सुपर बाइक्स किसका ड्रीम नहीं होता, सबका ड्रीम होता है इंक्लूडिंग मी, लेकिन पॉसिबल नहीं होता। लेकिन अब पॉसिबल करने सिलीगुड़ी में फर्स्ट टाइम आ चुका है प्री ओन्ड सुपर बाइक शोरूम। यहाँ पे मिलेगा सुपर बाइक्स, आप देख सकते हो। यहाँ पे 3 डिस्प्ले में है और अंदर 2 है। पूरी जानकारी आप लोगों को देंगे। अभी चलते हैं अंदर, देखते हैं कौन सा बाइक है एंड किसका कितना प्राइस है एंड क्या क्या फैसिलिटीज है। तो चलिए अंदर चलते हैं। तो गाइज मैं अंदर आ चुका हूँ एंड आप लोग देख सकते हैं ये शोरूम। चलिए बात करते हैं इसके ओनर से, सारी जानकारी देते हैं। तो गाइज अभी हम हैं X1 शोरूम का ओनर के पास, शिव कुमार भैया। तो अभी उनसे बात करते हैं। आपका इस शॉप खोलने में कितना दिन हुआ है? ये जस्ट 1 मंथ पहले हमने स्टार्ट किया है। लाइक 1st of October वी हैव ओपन द शोरूम एंड लाइक ऑन 18th वी हैड अ ग्रैंड ओपनिंग एंड वी आर गेटिंग वेरी गुड रिस्पांस। लोगों का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है। पीपल्स आर वेरी हैप्पी दैट किसी ने ऐसा खोला है। उनको वैरायटीज़ देखने को मिल रहा है, ऑप्शंस सारे अवेलेबल है एंड दे वांटेड दिस काइंड ऑफ शॉप इन सिलीगुड़ी। ये शॉप में सुपर बाइक्स के अलावा आपको सारे चीज़ मिल जाएंगे जो एक बाइक लवर को चाहिए, जैसे कि आपको राइडिंग जैकेट्स, राइडिंग बूट, हेलमेट, सब कुछ मिल जाएंगे, जैसे कि डुकाटी, BMW, ऐसे भैया ने बोला। हाँ, हम नॉट ओनली बाइक्स, हम व्हाट वी आर डूइंग इज लाइक हमने एसेसरीज पूरा रखा हुआ है, मर्चेंडाइज रखा हुआ है। वी हैव ट्राइड टू कीप फ्यू रनिंग स्पेयर्स आल्सो एंड वी आर गिविंग अ सर्विस आल्सो। तो एक बाइकर के लिए जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं, बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है, वी हैव लाइक केप्ट इन व्यू। हमने अच्छे से इसको मेंटेन किया हुआ है। सब कुछ है हमारे पास अवेलेबल। आप जब आओगे देखोगे तो आपको वैराइटीज नजर आएंगे। ओके, तो गाइज आपने सुना कि यहाँ पे सारे चीज अवेलेबल है। ज्यादा वक्त जाया नहीं करते हुए हम आपको सारे चीज दिखाएंगे। तो पहले जाते हैं बाइक्स की तरफ एंड बाइक्स के डिटेल्स आपको पहुंचाते हैं। तो गाइज आप लोग देख सकते हो, ये है हार्ले डेविडसन 750 स्ट्रीट 2018 एडिशन, 7000 किलोमीटर रन ओनली। इसका आप लुक देखिए, आइए और इसे देखिए एंड टेस्ट ड्राइव भी अवेलेबल है। भैया ने बताया कि फाइनेंस भी अवेलेबल है। आपको अगर पसंद भी आए तो फाइनेंस पे लेना चाहते तो फाइनेंस भी ले सकते हैं। ये मॉडल अगर अवेलेबल नहीं मिला तो आपको भैया दूसरा ला कर देंगे, आपको बुकिंग करना पड़ेगा। हम बढ़ते हैं और नेक्स्ट बाइक की तरफ। गाइस ये है हमारा नेक्स्ट बाइक 2014 हार्ले डेविडसन फैटबॉय। ये 20,000 माइल्स कवर कर चुका है एंड ये फुल्ली लोडेड विद एक्सेसरीज एंड मिशेलिन टायर है और इसका वेट है 346 kg। एंड मैं इस बाइक्स का प्राइस लास्ट में रिवील करूंगा। कमेंट करना मत भूलिएगा अगर कुछ भी डिटेल्स आपको चाहिए। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट बाइक की तरफ। तो गाइस ये है और एक बीस्ट, ये है हार्ले डेविडसन आयरन 883 2017 एडिशन एंड इसका किलोमीटर है 6591 किलोमीटर। मुझे तो चलाने में बहुत मज़ा आया और आप लोगों को देखने में बहुत मज़ा आएगा। अगर आपको चाहिए ये तो आप आइए और यहाँ पे टेस्ट ड्राइव लीजिए एंड आप ले जाइए जो भी पसंद आए। और एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप लोगों को इन स्टॉक्स में से नहीं पसंद आए, अगर आपको दूसरा कोई बाइक पसंद है, आपका ड्रीम बाइक है, अगर वो भैया को बोलेंगे एंड बुकिंग करेंगे उसका, तो आप विदिन 7 डेज वो बाइक आपको मिल जाएगी। यहाँ पे एक और ऑप्शन भी है, आपका सुपर बाइक, अगर कोई भी सुपर बाइक है 650 सीसी के ऊपर, तो आप वो बाइक यहाँ पे लाके भैया को बोल सकते एक्सचेंज के बारे में। तो हम बढ़ते नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये एक शानदार बीस्ट है जो मुझे तो बहुत पसंद आया, रेड बीस्ट है ये होंडा की तरफ से। ये है होंडा VFR 1200F।
भाई लुक ही कुछ अलग है और स्पोर्ट्स बाइक का मुझे बहुत शौक है। ये बहुत ही शानदार है। ये 1237 सीसी का एक इंजन है एंड विथ 170 bhp। ये 19,800 किलोमीटर रन कर चुका है एंड इसका भी प्राइस मैं लास्ट में बताऊंगा। सबके प्राइस मैं लास्ट में रिवील करूंगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, तो आप चेकआउट कर लेना। तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट बाइक की तरफ। गाइस ये है हार्ले डेविडसन स्ट्रीट रॉड 750। ये भी 2018 का है। किलोमीटर है 7000 किलोमीटर। भाई ये कलर, ये ऑलिव ग्रीन कलर का है एंड मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है। ऑलिव ग्रीन एंड गोल्डन का भी थोड़ा टच है। तो आइए और टेस्ट ड्राइव लीजिए, अगर पसंद आए तो ले भी लीजिए। अभी चलते हैं शॉप के अंदर एंड दिखाते हैं आपको शॉप के अंदर और क्या मर्चेंडाइज एंड एक्सेसरीज है। तो चलिए अंदर। शॉप के अंदर और भी मर्चेंडाइज है एंड राइडिंग जैकेट्स भी है। हम पहले देखते XDI, हार्ले डेविडसन, BMW, डुकाटी, सब राइडिंग जैकेट्स, राइडिंग पैंट्स आपको सब मिल जाएगा ओरिजिनल। कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा प्रोडक्ट के साथ एंड मर्चेंडाइज के साथ। ये हार्ले डेविडसन का है, एक XDI का है, हार्ले डेविडसन का टी शर्ट है, डॉक्टर 46 का कैप है जो सबको पसंद है, यामा जो लवर है। राइडिंग बूट्स भी है इधर। ओराजो जो हाल ही में फेमस हुआ है, ओराजो का राइडिंग शू, LS2 हेलमेट्स एंड ये है RI का हेलमेट। आप लोग देख सकते हो पीछे डुकाटी लिखा हुआ है RI। तो गाइज मैं आप लोगों को सारे चीज दिखा दिया एंड अब बारी है प्राइस रिवील के बारे में। सीट 750 देखिए ऐसा है कि सिंस वी आर प्री ओन बाइक शोरूम, तो हमारे पास जो बाइकिंग की रेंज आती है दैट स्टार्ट्स विथ 3,50,000 एंड इट्स एंड विथ लाइक देयर इज नो लिमिट ऑफ एंडिंग। डिपेंड्स अपॉन द कंडीशन, डिपेंड अपॉन द किलोमीटर्स रन, डिपेंड ऑन द एयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। हम क्या करते हैं, कोई भी गाड़ी खरीदने से पहले वी डू 64 चेक्स so that we can check the quality of the bike. Before delivering we do 32 checks so that किसी भी कस्टमर को कुछ चेक करने की जरूरत नहीं है। He should be fully satisfied. इसके बाद what we have done is like we have arranged a service center. We have our own service center set up, fully set up. As series merchandise वो आपको पता ही है, हमने बता दिया। बट मेन कंसर्न ये होता है कि आप जब गाड़ी खरीदते हो तो आपका सबसे बड़ा वरीड यही रहता है कि दादा हम गाड़ी तो खरीद ले रहे हैं, सर्विस कहाँ से मिलेगा, क्या मुझे कलकत्ता जाना पड़ेगा, दिल्ली जाना पड़ेगा या किसी को बुलाना पड़ेगा, कॉस्ट विल बी वेरी हाई। ये सब प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हमने सेल्स प्लस सर्विस का ऑप्शन रखा है। ये सबसे बड़ी दिक्कत की बात होती है कि हम गाड़ी तो खरीद लेते हैं लेकिन सिलीगुड़ी में कोई भी सुपर बाइक का शोरूम नहीं है जो सर्विस दिला सके। तो ये भैया आपके पास कोई भी सुपर बाइक हो नॉर्थ ईस्ट जोन में आपको सर्विस सेंटर प्रोवाइड कर रहा है कि आपका सुपर बाइक का सर्विस हो तो आप यहाँ से आके करवा सकते हो। एंड देन तो हम बढ़ते हैं दूसरी क्वेश्चन की तरफ कि हार्ले डेविडसन फैटबॉय का प्राइस रेंज क्या है। ब्रदर ऐसा है कि हार्ले डेविडसन फैटबॉय जो अभी फिलहाल स्टॉक में है हमारे पास दैट इज 2014 मॉडल, 20,000 माइल्स डन, बट दिस बाइक हैव लॉट ऑफ एसेसरीज। इट्स ऑलमोस्ट 8 to 10 लाख रुपीज़ का एसेसरीज लगा हुआ है। अगर आप एसेसरीज को देखेंगे तो बाइक का वैल्यू इज़ वेरी वेरी हाई, बट स्टिल वी हैव केप्ट 12.5 लाख रुपीज़। देन हम बढ़ते हैं तीसरी बाइक की तरफ जो कि है हमारा प्रीमियम रेड बीस्ट एंड सेक्सी बाइक होंडा VFR जो नॉर्थ ईस्ट में सिर्फ एक ही है। तो उसका प्राइस रेंज क्या है भैया? सर दैट इज़ लाइक दिस इज़ 2011 मॉडल, बट अगर आप बाइक को देखने जाओगे अभी मैंने सिंस नंबर प्लेट रिमूव किया होगा, आप उसको बोल नहीं सकते हो कि ये रनिंग बाइक है। दिस इज 19,000 किलोमीटर डन, वी हैव केप्ट द प्राइस ऑफ 12 lakhs विच इज़ लिटिल बिट नेगोशिएबल। हमारे पास स्ट्रीट रॉड है, हमारे पास सुपर लो है, हमारे पास आयरन है, हमारे पास कावासाकी है, हमारे पास अभी बहुत सारे और भी बाइक्स है जो शायद आप यहाँ नहीं देख पा रहे कि जस्ट बिकॉज ऑफ स्मॉल स्टोर वी डोंट हैव अ स्पेस टू कीप हेयर, बट वी हैव अ गोडाउन वेयर वी कीप लॉट ऑफ बाइक्स। तो इन केस अगर आपको लगता है कि नहीं इतना ही बाइक है, नहीं हमारे पास और भी बहुत सारी बाइक स्टॉक में है जो आपको फिजिकली यहाँ पे नहीं दिख रहा, आप हमारे पेज पे देख सकते हैं। हमारे पेज पे वो अपलोडेड है विद द प्राइस, स्पेसिफिकेशन एंड एवरी डिटेल्स। तो गाइज मैंने जो बोला कि आपके पास कोई भी रिकमेंडेशन है कि आपको ये बाइक चाहिए तो आप फेसबुक पेज पे देख सकते हो, X1 सुपर बाइक करके पेज है, आप वहाँ पे DM कर सकते हो या मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आपको कौन सा बाइक के बारे में डिटेल्स चाहिए। एंड आपके पास कोई भी सुपर बाइक का ऑप्शन है कि आपको ये बाइक चाहिए, आप भैया को बोल सकते हो, विदिन 7 days बुकिंग के बाद आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये बहुत ही बढ़िया एक बात है कि आपका सुपर बाइक जो ड्रीम सुपर बाइक है आपको प्री ओन्ड मिल रहा है एंड सिलीगुड़ी में बैठ के मिल रहा है। और एक बात है जो कि भैया ने मुझे अभी बताया, अभी धनतेरस आ रहा है, उसके बाद दिवाली है, तो धनतेरस के लिए भैया के पास एक ऑफर है। भैया आप खुद ही बता दीजिए उस ऑफर को। हम आपको स्पेशल सिंस हमारा ज़्यादा दिन नहीं हुआ है शोरूम खोला हुआ है एंड वी आर जस्ट गिविंग अ प्रमोशनल ऑफर
That is if you book any kind of bikes within धनतेरस मतलब 13 तारीख तक अगर आप बुक करते हो और 13 के अंदर डिलीवरी लेते हो या 13 के बाद भी इसी महीने के अंदर डिलीवरी लेते हो, सो वी आर गिविंग एन LS2 हेलमेट फ्री ऑफ कॉस्ट। तो और क्या चाहिए भाई, एक सुपर बाइक के साथ आप एक LS2 हेलमेट, फुल फेस हेलमेट फ्री पा रहे हो, वो भी धनतेरस के बुकिंग के। धनतेरस में आप सभी लोग कुछ ना कुछ खरीदते हो, तो अगर आप एक आपका ड्रीम सुपर बाइक खरीदते हो X1 सुपर बाइक शोरूम से, तो आपको एक LS2 हेलमेट फ्री मिलेगा। तो और क्या चाहिए, आइए और ग्रैब दिस अपॉर्चुनिटी। तो गाइस ये है आज का स्टॉक। भैया ने बोला कि दिन के दिन पूरा स्टॉक चेंज होता है, पर हम नेक्स्ट स्टॉक जब आएगा और भी सुपर बाइक्स आएंगे, मैं नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड करूँगा बहुत जल्द। तो चलिए अभी आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।